जिसको नमाज रोज़े करमान हो गया, उस पर खुदाए पाक मेहरबान हो गया। रमजान आया कैदी शैतान हो गया, नाज़िल इसी महीने में कुरान हो गया। ज्यादा अजीज रखते थे रमजान को रसूल, ज्यादा अजीज रखते थे रमजान को रसूल। होती है इस महीने में हर एक दुआ कबूल। रमजान रमजान उम्मत का महीना है, रमजान रमजान रहमत का खजीना।